ये ग्रैंड कैनरीज है, हाँ आइलैंड्स है, 7 आइलैंड है, 1 2 3 4 5 6 7। ओके। अभी हमारा जहाज कहाँ पे है? अभी हमारा जहाज यहाँ पे। ओके। लास्ट टाइम हम लोग यहाँ पे गए थे, लास लास पल्मास में। ओके। यहाँ पे हम लोग का बंकर हुआ था लास अच्छा। पल्मास में। स्पेन के अंडर आते हैं ना? हाँ, ये सब स्पेन के अंडर आते हैं ये आइलैंड। ओके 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 ओके। एक्चुअली ये है अफ्रीका का कोस्ट, हाँ। मगर ये आइलैंड्स आते हैं स्पेन के अंदर, और स्पेन है यहाँ पे। यहाँ से इतने दूर ये लोग आए थे।